Hello everyone. Today we will learn about phonic sound of O. आज हम O की आवाज वाले शब्दों का उच्चारण सीखेंगे। DOG डॉग, HOT hot, LOG log, FOX fox, COT coat, LOC के lock, ROAD road, DOLL doll. Now you can read aloud with me. आप ऊंची आवाज में मेरे साथ दोहराते हुए उच्चारण करेंगे। OP ओप, HOP होप, COP कोप, TOP टोप, POP पोप, MOP मोप, OT ओट, HOT होट, COT कोट, NOT नोट, POT पोट, DOT डोट, OG ओग, DOG डॉग, LOG log, JOG jog, FOG fog, BOG bog, OLL all, POLL pole, BOLL ball, ROLL roll, DOLL doll, TOLL toll। आप इन शब्दों का वीडियो को दोबारा देखते हुए उच्चारण करेंगे। आपको यदि हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।